1 यूनिट रक्तदान 3 व्यक्तियों की जान बचा सकता है। तो एक प्रार्थना मैं आप सभी से करूंगी, प्रार्थना है इसीलिए देखिए, बाकी आपकी इच्छा अनुसार, लेकिन प्रार्थना है। ऐसे टीवी में ऐड देखते हैं तब तो बड़ा अच्छा लगता है कि करके देखो, अच्छा लगता है, तो सुन के वो सब चीजें अच्छी लगती है। आज कोशिश करें